आज दोगेश अपना पहला जॉब इंटरव्यू देने जा रहा है। भाई बैंगलोर आए हैं तो इतना तो बनता ही है ना, क्या पता दोगेश भी कॉर्पोरेट मजदूर बन जाए। अरे मैडम, एक इंटरव्यू लगा था। ना ना, मेरा नहीं, दोगेश का। ही इज अ क्वालिफाइड प्रोफेशनल इन बार्किंग। मैडम, ड्यूटी पे कटिंग चाय और बिस्कुट जरूर देना। बाकी दोगेश पूरी रात काम कर लेगा। All right, Mr. Dogesh, can you tell me about yourself? सर, मैं लॉयल हूँ, पंक्चुअल भी, और 4 बजे के बाद भूखा भी हो जाता हूँ। The interviewer must have asked some strange question. So what happened? Dogesh gave a love bite. Run, Dogesh! दोस्तों, जॉब वॉब तो लगेगी नहीं, सोच रहा हूँ मैं भी एक फैंसी स्टार्टअप खोल लूं। दोगेश डिलीवरी इन 10 मिनट्स।